हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर साहिद अली आज आपको फेफड़ों की कुछ बीमारियों के बारे में जानकारी देने वाला हूं। जैसे कि आपको सूखी खांसी, बलगम वाली खांसी, आपके फेफड़ों में बलगम ज़्यादा बनना और आपके फेफड़े का सिकुड़ जाना किसी भी बीमारी के कारण, जैसे टीबी के कारण भी हमारा फेफड़ा सिकुड़ जाता है और हमारे लंग्स खराब हो जाते हैं। इन सभी चीज़ों का इलाज लेकर मैं आज आपकी सेवा में हाजिर हूँ। इनका घरेलू उपाय मैं आपको बताने वाला हूँ। आगे बढ़ने से पहले आप मेरी इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। अब आप एक कॉपी और पेन लें और इस नुस्खे को नोट करें। नुस्खा कुछ इस प्रकार से है। आपको लेना है सूखा आंवला 50 ग्राम, नरकचूर 50 ग्राम, अश्वगंधा 50 ग्राम, सत इसबगोल 25 ग्राम, रिवंड चीनी 20 ग्राम यानी दालचीनी और 5 ग्राम आपको भूरी मिर्च लेनी है, 10 ग्राम आपको काली मिर्च लेनी है। इन सभी चीज़ों को कूट छान कर मिक्सी में इसका पाउडर बनाकर एक कांच के बर्तन में डिब्बे में पाके इसको रख लो और सुबह शाम गर्म पानी के साथ आपको एक एक चम्मच लेना है। 25 दिन लेने से आपकी सभी फेफड़ों की बीमारियां ठीक हो जाएंगी। खुदा हाफिज, धन्यवाद। नेक्स्ट वीडियो में आपको किसी और बीमारी के बारे में कुछ जानकारियां लेकर और उसका घरेलू उपाय यानी घरेलू इलाज लेकर फिर हाजिर होंगे। धन्यवाद।